आज ये देर भी नहीं है, तो काली लाई कितनी है? हाँ 20 मिनट लगो नहीं। चलो जी काबू करो तेरे कोड़ पानी सही आओ थोड़े मुंडिया पड़ गए बस चलो चुप थोड़ी मोटी टाइम बन चमड़े के हाथ बाइक नो चमड़े के हाथ को निकली है नहीं वो आखिरी है बस फिर बस कौन सा मैंने कमेंट्स करसी पे जा रहा हूँ शायद ये बिचू कट्टी छोड़े जब है क्यों ही रहा हाँ तकलीफ तो ये तो तारा को मार दस बंदा देना एंटर जी को चाहिए और कार्ड आप कितना में दसे अजीत के और गल क्लियर हो गई मैंने काट दिया ठीक है सर तो मैं किसा काबू की मैंने ये तुम्हारी क्या बात है काबू जी करो खाल बतो मौज बहुत सांझी और क्या बोल दिए मेरा घाटे को भाई कहता जिसकी सांझ में ये लाई गन बना घाटे को नहीं पई कोई तो क्या नसी ना कैसी आ घाटे तो ही ये बिचू काटना मोर को तरीके ना ओ सांझी रस्सी दे भाई ये कपी छोड़ना कोई नवी बाई छोड़ो सर सारा छोड़े ना नवी बाई छोड़ गलदामी तो रस्सियां पियां ये कपी भाई अच्छा राती तो भाई